मैं भी ऐसा बॉक्सर बनूंगा। अब मेरा पावर देख ले, ये ले। अब मैं भी बॉक्सिंग सीखूंगा। अरे बाप रे, मेरा भाई बॉक्सिंग सीखेगा और मैं यहाँ पर शानदार सा चश्मा बनाऊंगा। अब इसमें थोड़ा सा कलर लगा देता हूँ ताकि धूप ना लगे। ये देखो मेरा चश्मा बन गया। इसमें भी मार कर ट्राई कर लेता हूँ। इन भेड़ों के बाल से मैं अपने लिए एक कोट बनाऊंगा। बाल तो निकल गए, अब लेकर चलता हूँ इनको सिलने। अब मैं इसमें मारूंगा। अरे बाप रे, ये क्या हो गया। अब मैं इसको सिलकर अपना कोट तैयार करता हूँ। ये देखो मेरा कोट बन के तैयार हो गया। मैं अपने गाड़ी से एकदम शानदार तरीके से उतरूंगा। अरे अरे भाई आराम से। हाँ बैठिए। ये लीजिए सर मेरा फाइल। हुआ। अरे